الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد المسجد الأقصى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. شمعي رسالة في فرمان واسع عظم كفينا آئیے ہم سب سے پہلے سب زمانت میں آپ فرمانے والے ہوں جناب احمد مشتبہ محمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے تسمنا میں عقیدہ و محبت کے ساتھ درود شریف کا نظرانہ پیش کرنے ان اللہ و ملائکتہ صلونا علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلم تسلیما محترم حاضرین کرام اور گھر میں پردے میں سننے والی خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا بے انتہائی فضل و کرم ہے کہ اللہ نے ہم کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں پیدا کیا. حاضرین کرام، یہ وہ امت ہے جس کے بارے میں نبیاں دعا فرماتے تھے کہ اللہ ہم کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں پیدا کیا. محترم حاضرین کرام، میلاد النبی کا سلسلہ چل رہا تھا اور سیرت کے اوپر جو ہے بہت سے موضوعات پر آمائیں بیان کر چکا ہوں الحمدللہ. آج جو ہے ہمارے بھائی اور ہمارے بہن اور تمام جتنے فلسطین کے مسلمان ہیں لوگوں کے اوپر ان شاء اللہ روشنی ڈالیں. آپ کو بتاؤ، مسلمانوں کا کردار کس طرح ہے؟ مسلمان بولتے کس کو؟ مسلمان ہم سمجھ رہے کہ مسلمان گھر میں پیدا ہو گئے، نماز پڑھ لینا یا جو ہے عبادت کر لینا، اپنا حق ادا کر لیں تو سب نہیں. مسلمان یہ ہے کہ اگر اس کے آنکھ میں کوئی جو ہے کچرا چلے جائے یا آنکھ میں کوئی بال چلے جائے تو اس کا پورا جسم جس طرح حرکت کرتا کرتا نہیں کرتا بتائیے آپ، اس طرح اس کا جسم پورا حرکت میں آ جاتا، تھوڑی دیر کے لیے پریشان ہو جاتا آنکھ میں کوئی کچرا چلے جانے سے یا کچھ بال وغیرہ چلے جانے سے، تو اسی طرح جو ہے دنیا کے کون سے کونے میں بھی مسلمانوں کو کوئی تکلیف ہو تو آپ بھی بے چین ہو جائیں، آپ بھی بے چین ہو جائیں، آپ کی جو ہے آپ مدد نہیں کر سکتے، وہاں جا نہیں سکتے، مگر ان کی دعاؤں ان کے لیے دعائیں کریں. میرے بھائی، اس وقت سرزمین فلسطین کے جو مسلمان اور وہاں کے مسلمانوں کے جو حالات ہیں بہت سنگین حالت، بہت ہی سنگین حالت. تو انشاءاللہ ہم تاریخ پر روشنی ڈالیں گے، فلسطین میں کیا ہے، کیا ہوا، کیا ہو رہا ہے انشاءاللہ. محترم حاضرین کرام، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس زمین کو بنایا، جب بنایا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے پہلے جو ہے فرشتوں کے ذریعے کعبے کو بنایا. اس کے بعد جب آدم علیہ السلام آئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اللہ کے حکم سے کعبے کی تعمیر کرے. آدم علیہ السلام، آدم علیہ السلام کے بعد آپ کے اولاد، جتنے بھی انبیاء آئے، جتنے بھی رسول آئے، وہ سب کا وہ سب کے سب جو ہے قبل اول مطلب مسجد الحرام کی جو ہے رخ کر کے نماز پڑھتے تھے. آدم علیہ السلام سے لے کے موسیٰ علیہ السلام تھے، یہ چیز ذہن میں رکھیں. آدم علیہ السلام سے لے کے جس طرح ہم قبلہ اول مطلب یہ ہے قبلہ ہمارا مسجد الحرام کی طرف ہم رخ کر کر پڑھتے ہیں. تو اس کے بعد جب سلیمان علی نبی کینا علیہ السلام السلام آپ کے والد داؤد علیہ السلام، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سلیمان علیہ السلام کو بہت سی حکمت عطا فرمائی اور بہت سے معجزات عطا فرمائے تھے سلیمان علیہ السلام.
अल्लाह सुभानहू व तआला सुलेमान अलैहि सलाम को जो है वो हशीर अली सुलेमान जुनूदुहुम मिनल जिन्न वल इंस, अल्लाह सुभानहू व तआला सुलेमान अलैहि सलाम को जिन और इंसान की ताकत अता फरमाए। जिन उनके कब्जे में थे, हवा उनके कब्जे में थी और पानी हर हर चीज उनके कब्जे में थी। तो सुलेमान आला नबी की ना अलैहि सलातु सलाम जो है मस्जिद अक्सा जो है मस्जिद अक्सा की तामीर, और मस्जिद अक्सा की तामीर इंसानों से नहीं हुई जी, इंसानों से नहीं हुई, जिनों से हुई। किसे बोले? जिनों से तामीर हुई मस्जिद अक्सा। हेलो गाइस, मस्जिद अक्सा की तामीर सुलेमान अलैहिस्सलातु सलाम जो है जिनों से करवाना शुरू कर दी। तो आप दरमियान में जो है आपका इंतकाल का वक्त आ गया। अब मस्जिद अक्सा भी तामीर नहीं हुई, मैं आपको तारीख का बड़ा हिस्सा नहीं बता रहा हूँ, मुख्तसर हिस्से में आपको मुफीद बता दे रहा हूँ बस। तो अलवर्स सुलेमान अला नबी की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हमेशा एक बालकनी में ठहर कर देखते थे कि क्या तामीर हो रही नहीं हो रही। तो एक वक्त ऐसा आ गया कि इंतकाल का वक्त करीब आ गया, तो अल्लाह सुभान व तआला भी जो है ये मतलब अल्लाह सुभान व तआला का ये था कि मामला कि मस्जिद अक्सा तामीर हो। अब सुलेमान अला नबी की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे हुए अपना आशा लेके, जिन समझते थे कि सुलेमान अलैहि सलाम देख रहे हैं फौरन काम जारी करो। तो ये मामला हो गया कि सुलेमान आला नबी अलैहि सलातो सलाम के अल्लाह सुभान व तआला रूह को कब्ज करे। अब ठहरे हुए हैं, मौजजा देखिए, इंतकाल हो गया, सुभान अल्लाह, इंतकाल हो गया, ठहरे हुए हैं। अब जिनों को मालूम हो गया कि सुलेमान अलैहि सलाम देख रहे हैं, दिन देख रहे हैं, रात में भी देख रहे हैं। अब ये मामला हो गया कि जब मस्जिद अक्सा तामीर हो गई मुकम्मल, तो अल्लाह सुभानहू व तआला जो है सुलेमान अलैहि सलाम की जो आशा था उसमें दीमक लग गया। वो दीमक लगते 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 जो है सुलेमान अलैहि सलाम जमीन पर आ गए। अब जिनों को और तमाम लोगों को मालूम हो गया कि सुलेमान अलैहि सलाम इस दुनिया से चले गए। और आप तुम बताओ मेरे भाई कि मस्जिद अक्सा आप जाके गूगल पे मारो या यूट्यूब ऐसा मारो, तो सबके जहनों में, सबके बच्चों मतलब बच्चों के सबके जहनों में ये है कि वो येलो कलर की मस्जिद अक्सा। अरे मस्जिद अक्सा वाले तो भाई हम फोटो अभी वही लगाते हैं, मस्जिद अक्सा नहीं, मस्जिद अक्सा वो नहीं है प्यारे आका अलैहि सलातु सलाम जो है जहाँ जाकर नमाज पढ़े, जहाँ 1,24,000 अंबिया की इमामत करे, जहाँ बुर्राक को बने, वो मस्जिद नहीं है, वो मस्जिद अक्सा नहीं है। उसके सामने एक मस्जिद है, वो मस्जिद अक्सा है। ये चीज ध्यान में रखिए, वो मस्जिद अक्सा है, वो जो येलो कलर का जो गुम्बद है वो नहीं, वो बाद में बनाया गया, वो बाद में बनाया गया। तो अलवर्स और आपको बताओ मस्जिद अक्सा के तरफ अल्लाह क्या फरमा रहा, अल्लजी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयत, कुरान की आयत बारे पता है, फरमाया कि मस्जिद अक्सा के अतराफ अल्लाह सुभान व तआला बरकतें रखा, बरकतें रखा है। वो बरकतें क्या है जी, बरकतें क्या है? इमाम राजी फरमाते हैं, मुसलमानों का भी जो है इससे खास ताल्लुक है, खास बहुत खास है, यहूदियों का भी इससे बहुत खास ताल्लुक है, क्योंकि उन लोगों की जो किताबें आसमानी वो लोग उसमें भी लिखा हुआ, इसी तरह जो है अपने ईसाइयों का भी खास ताल्लुक है ये जो मस्जिद अक्सा से। तो अलगड़ सुलेमान अलैहिस्सलातु सलाम जो है अब मस्जिद अक्सा की तामीर हो गई, तो अब क़िबला वल क्या हो गया, मस्जिद अक्सा हो गया। तो पूरी दुनिया के जितने भी लोग हैं, जितने भी अंबिया को मानते थे, वो सब के सब रुक करके नमाज इबादत मस्जिद अक्सा के तरफ। यहां तक के प्यारे आका अलैहिस्सलातु सलाम भी आए, मक्के में थे, 53 इयर्स थे उस वक्त भी, जब मस्जिद अक्सा के तरफ रुक करके नमाज पढ़ते थे। जब मदीने में आ गए फिर तमन्ना हुई कि कद नरा तक़ल्लुब वजहिक फिस समा, ऐ कि क्या चाह रहे हो, चेहरा उठा रहे बार बार, चेहरा बार बार उठा रहे, आपको क़िबला होना मस्जिद हराम, फिर लो सुभान अल्लाह,
क्या शान है अल्लाह सुभान अल्लाह की, प्यारे आका की क्या शान है। हुजूर बार-बार देख रहे हैं, हुजूर की तमन्ना है कि मस्जिदुल हराम जो है क़िबला हो जाना, तो अल्लाह सुभान व तआला मस्जिद एक मस्जिद है जो मदीने मुनव्वरा में है, मस्जिद क़िबला है, हुजूर नमाज पढ़ा रहे हैं, तो अल्लाह सुभान व तआला आयत नाज़िल फरमा दिया कि इक़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस समा फला नुवल्लियन्नक क़िबलतन तरदाहा, कि ए भी अपना चेहरा फेर लीजिए, दो रकात जो है मस्जिद अक्सा की तरफ नमाज पढ़े, उसके बाद फिर दो रकात मस्जिद हराम की तरफ। तो अलगड़ से मतलब मानते हैं निगरान बड़ी फजीलत है। इसी तरह जो है अल्लाह का शुक्र अदा करें प्यारे आका अलैहिस्सलाम जब, और आपको बताऊं प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाए तीन ऐसे मसाजिद हैं जहां पर सफर करना, फरमाते हैं कि मस्जिदुल हराम जो काबा है मस्जिदुल हराम वहां पर जाकर नमाज पढ़ेंगे आप तो आपको 100,000 नमाज पढ़ने का सवाब है, और एक नमाज पढ़ेंगे मस्जिद हराम में अल्लाह सबको जाना नसीब फरमाए 100,000 नमाज। इसी तरह मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबवी में जो है एक नमाज अदा करेंगे तो 50,000 नमाजों का सवाब। इसी तरह प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मस्जिद अक्सा में आप एक नमाज अदा करेंगे तो फरमाते हैं कि 25,000 नमाजों का सवाब। इसी तरह प्यारे आका अलैहिस्सलाम की हदीस है कि मस्जिद अक्सा से जो है अहराम बांधकर अल्लाह सुभान व तआला के इरादे से अल्लाह सुभान व तआला के घर के इरादे से रुख करता है सफर करता है उम्रे का तो अल्लाह सुभान व तआला उसके अगले पिछले गुनाह माफ फरमा देता है। सुभान अल्लाह उम्रे बताइए ये शान है मुहतरमा से निकला, तो मस्जिद अक्सा का खास ताल्लुक है। इसी तरह आप बताओ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी मस्जिद अक्सा जो है फतह नहीं थी, यहूदियों के कब्जे में थी। अब जो है हुजूर इस दुनिया से पर्दा फरमा दिए, हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला इस दुनिया से पर्दा फरमा दिए, हजरत उमर का दौर आया रजी अल्लाह तआला। अब बता रहा हूं उमर रजी अल्लाह तआला का जब दौर आया तो आपके दौर में बहुत से जो है जितने भी ममालिक थे वो फतह याब हुए, तो अलगर्ज वहां पर मस्जिद अक्सा के अतराफ में यहूदियां कब्जा कर बैठे हुए थे, तो वहां के जो गवर्नर थे खत लिखे कि जो है ये लोग बहुत जुल्म कर रहे हैं, नमाज अदा करने नहीं दे रहे, तो उमर बिन खत्ताब देखिया मस्जिद अक्सा की कितनी बड़ी फजीलत है, कितनी बड़ी शान है और कितना बड़ा जो है अल्लाह सुभान व तआला उसका मुकाम रखा है। खुद हजरत उमर जो है मस्जिद मदीने से निकलकर मस्जिद अक्सा का खुद सफर करें जी। अब जो है यहूदियां कह रहे हैं कि अब यहाँ पर यह हो गया कि यहूदियों से मुआहदा हुआ, यहूदी बोले कि हमारे किताबों में एक पेशवा आएगा, वो पेशवा अगर रहेगा तो हम तुम्हारे ये जो है मस्जिद अक्सा को तुम्हारे तरफ दे चाबी आपको दे देंगे। तो अलगर्ज ये हुआ कि वहां पर किताबों में लिखा हुआ है आज भी कि शबी उमर रजी अल्लाह तआला उस दौर में आएंगे, तो ये वो दौर में जो है मस्जिद अक्सा की तरफ एज इट इज एक उमर रजी अल्लाह तआला के जैसा शख्स था, तो यहूदियों के सामने पेश कर दिया, मुसलमान पेश कर दिया, बोले ये नहीं होता ऊपर, ये हो ही नहीं सकता, किताबों में लिखा हुआ है कि शबी अलग है। तो हजरत उमर खुद चल लेते हुए और एक ऊंट पे मेरे भाई, देखिए आप कैसा मामला है, हजारों के जो है आपको माशाल्लाह से अल्लाह सुभान व तआला इतना रुतबा इतना मुकाम दिया हजरत उमर, चाहे तो आप बड़ा लश्कर लेकर निकलते थे, एक ही ऊंट पर आपके खातिर को लेकर गए और फरमाए 5 मील तुम चलना, उसके बाद 5 मील के बाद तुम्हारी बारी है, तुम ऊंट पे बैठना, मैं ऊंट लेके जाता हूं। आज अगर हम जरा रुतबा मिल गया या बॉस बन गए या सेक्रेटरी फलाना कुछ भी बन गए, एमएलए बन गए, कॉम्पिटिटर बन गए या कुछ भी बन गए, तो जो है सलाम करें तो जवाब नहीं थे, बताइए वो उमर कैसी उमर थे कि खादिम को बोले तुम बैठो ऊंट पे, मैं ऊंट लेके जाता हूं रस्सी पकड़। अब जैसा मस्जिद अक्सा के करीब आ गए मुहतरम हाजरीन इकराम, बता रहा हूं मैं आपको कैसा बताया, सुभान अल्लाह, ये तारीख में सबसे बड़ा फतह था, तारीख में कोई जंग नहीं हुई, कोई लड़ाई नहीं हुई, फौरन जैसा मस्जिद अक्सा की तरफ गए तो अब सब के सब इस्तकबाल के लिए खड़े हो गए, बड़े बड़े घरों के पास झाड़ों पे खड़े हो गए, यहूदियां भी देख रहे हैं यहाँ पर, ईसाई भी देख रहे हैं, यहाँ मुसलमानों का लश्कर है। अब जो है मुसलमान नारे लगा रहे कि उमर आ रहे हैं, उमर आ रहे हैं, तो जो है फिर एक यहूदी बड़ा जो एजेंडा यहूदी था, मतलब इसका जो सरदार था, उन्होंने बोला कौन है उमर, बोले वो जो उमर बैठे हुए है वो है, बोले हम नहीं देते तुम्हारे चाहिए, वो उमर हो ही नहीं सकते, तो वहां के जो गवर्नर थे चीख के बोले कि वो उमर नहीं हुए, जो रस्सी पकड़ के आ रहे वो उमर है, वो उमर है,
फरमाए कि यही है हमारे जो है किताबों में लिखा हुआ है, जब मुसलमानों का खलीफा आएगा तो रस्सी पकड़कर जो है ऊंट को खींचते हुए जो है मस्जिद अक्सा की तरफ आएंगे, मस्जिद अक्सा को की तरफ खींचते हुए ऊंट को आएगा और उसका खादिम ऊंट के ऊपर बैठा हुआ है। उसी वक्त जो है चाबी लाकर हजरत उमर के कानों में रखी, कौन? यहूदिया। आज के जो यहूदिया कैसे इनकी ही आबा वजह पता नहीं होता मतलब क्या। तो इसी तरह जो है चंद साल कई साल तक 500-600 साल तक अपने कब्जे में थे, उसके बाद फिर ये यहूदियां जो है फिर कब्जा कर लिए। सलाउद्दीन अय्यूब बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे, आप रहमतुल्लाह अलैह जो है आप 16 बार जो है मस्जिद अक्सा के ऊपर जो है आप जंग कर 16वां बार जो है आपको फतह हुआ और आप रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद मोहतरम नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह, ये वो नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुजुर्ग आपका वहां पे बहुत तभी वहां पे है, आप जो है खुद एक मेंबर बनाए थे, बोले कि ये मेंबर जब भी मस्जिद अक्सा फतह हो जाए तो उस वक्त ये मेंबर लगाना और मुसलमानों को खुतबा देना, और जब भी मस्जिद अक्सा के लिए आप आते सलाउद्दीन अय्यूबी आते तो मेंबर लेकर आते। अब ये हो गया कि जिस रात अब फतह होना है, मतलब ये हो गया कि सब के सब चले गए, सलाउद्दीन अय्यूबी अलैहि रहमा के पास चंद लोग हैं, अल्लाह से दुआ फरमाए, अल्लाह इसी मदद फरमाया कि यहूदी सब खत्म हो गए, अल्लाह सुभान व तआला मस्जिद अक्सा अय्यूबी अच्छा तो सलाउद्दीन अय्यूबी के जो हाथों में फतह याद फरमा ये शान है। उसके बाद चंद साल तक उसके ये एक आखिरी बाण था मेरे भाई तारी मोटा किए सलाउद्दीन अय्यूबी, अल्लाह ताला फिर एक सलाउद्दीन अय्यूबी को पैदा फरमा दे, हजरत उमर के जैसा पैदा फरमा दे। ये सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह थे, उसके बाद भी मस्जिद अक्सा हमारे पास नहीं है, खत्म नहीं आई हमारे पास मस्जिद अक्सा, आज भी मस्जिद अक्सा यहूदियों के कब्जे में। और ये यहूदियां ये अल्लाह क्या फरमा रहा है, वकालत अल यहूद लैसत النصارى على شيء, यहूदियां और ईसाई तुम्हारे खताई दोस्त नहीं हो सकते, खताई दोस्त नहीं हो सकते, तुम दोस्त बनाएंगे तो वो तुम्हारे दुश्मन है। बताइए आज पूरे दुनिया में पूरे वर्ल्ड में मेरे भाई 52 ममालिक इस्लामी है, इस्लाम जो है मतलब एक ये सऊदी अरब जी तुर्की यमन और तमाम ऐसे मुल्क, ये 52 मुल्क है हमारे, कोई आवाज नहीं उठा। सबके जबानों में जो है यहूदियों की जबान है, मगर एक फलस्तीनी है जो आजाद है जी, फलस्तीनी है जो एक आजाद है जो यहूदियों के ऊपर जो है काबिज है। तो मोहतरम आदरणीय कराम कुरान की आयत है, वला तहिनु वला तहजनु वा अंतुम अलऊना इन कुंतुम मुमिनीन, तुम डरो मत तुम घबराओ मत अगर तुम मोमिन बताइए। मिस्र करीब है मेरे भाई फलस्तीन के करीब है, जॉर्डन करीब है, बताइए। और आपको बताओ ये यहूदियां वहां पर कैसा आए, ये यहूदियों को जर्मन में जी हिटलर मालूम है ना जो है ढूंढ ढूंढ कर जो है इन लोगों को खतल करा, इनके बच्चियों को उनके बच्चों को खतल करा हिटलर ढूंढ ढूंढ कर यहूदियों को, क्यों? इन्होंने जहां पर कुरान में खुद अल्लाह फरमाए ये यहूदी जहां जाते फसाद करते, बनी इसराइल है ना ये फसादी थे, बनी इसराइल से थे। अल्लाह सुभान व तआला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को चंद बातें आपको बता रहा हूं, मुझे इंपॉर्टेंट बातें हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह औलाद अता फरमाए, जो है पहले ज़ौजा से जो है अल्लाह सुभान बीबी हाजरा से अल्लाह सुभान व तआला इस्माइल अलैहिस्सलाम अता फरमाए, बीबी सारा से इसहाक अलैहिस्सलाम, इसहाक बीबी हाजरा से इस्माइल अलैहिस्सलाम से कोई नबी पैदा नहीं, हुजूर पैदा हुए, और इसहाक अलैहिस्सलाम से सब नबी जितने बनी इसराइल है मतलब जितने अंबिया है 124,000 वो सब के सब इसहाक अलैहिस्सलाम के हाथ से, इसहाक अलैहिस्सलाम। और ये लोगों को क्यों हसद है मालूम आपको, ये लोगों को मुसलमानों से हसद क्यों है, ये विरासत जो है अंबिया की जो विरासत चल रही थी आ रही थी वो विरासत इसहाक अलैहिस्सलाम के पास थी ना, उस अल्लाह सुभानहू व तआला वो हटाकर जो है इस्माइल अलैहिस्सलाम को दे दिया, कोई नबी तो हुजूर से क्यों जलन थी, इन लोगों को हसद थी मुसलमानों से और हुजूर को नबी मानते थे, बोलते थे कि हुजूर आने वाले मार एक्सेप्ट नहीं करते थे, क्यों हम क्यों माने, हमारे आबा अजदा हमारे याकूब हमारे इसहाक हमारे यूसुफ सब हमारे नबी है, सब हमारे नबियों में, मगर तुम अलग, तो ये जलन थी ये हसद। तो अलगर्स मोहतरम आदरणीय निगरान, इसी तरह मैं आपको बता रहा था
कि यहाँ पर ये जो इन लोगों का कब्जा कर लेके बैठे हैं वो एक इसराइल है। वो क्या नाम है बोलिए? इसराइल है। हमारे बच्चों को बताना भाई, जिस तरह जो है हम अपने आल को नहीं बताएंगे तो भूल जाएंगे, हम तो चले जाएंगे, आज है कल चले जाएंगे। अगर ये छोटे छोटे बच्चों को हम नहीं बताएंगे तो फिर ये भी तारीख खत्म हो जाएगी। जिस तरह बाबरी मस्जिद खत्म हो गई, मगर खत्म नहीं हुई, आज है इंशाल्लाह फिर बाबरी मस्जिद रहेगी, इंशाल्लाह रहेगी ना, रहेगी बाबरी मस्जिद, हम हमारे आल को बताएंगे इंशाल्लाह। इसी तरह मस्जिद अक्सा की भी जो एक तारीख है, कयामत तक मस्जिद है, हुजूर की हदीस से पता आया होगी, बराबर होगी। तो अलगर्ज ये यहूदियां, अब ये हिटलर जो है पकड़ पकड़ कर मार रहा था, तो चंद यहूदियां जो है, रिवायत में मैं किताब पढ़ा कि 70,000 यहूदियां जो है एक शिप पर बैठकर जो है हर हर जजीरे पे जा रहे, हर मतलब एक मुल्क में जा रहे, तो उनको मुल्क भी कहां करते। अब यहां पर जब लोग फलस्तीन के करीब आए तो फलस्तीन के हम मुसलमान है, हमारे पास कोई घर पे आए तो भी हम देते, हमारे नबी का एक हॉल देख घर पे आए। इमाम हसन फरमाते हैं कि अगर मेरे 70 दरवाजे रहते हैं तो 70 दरवाजे पे भी अगर कोई फकीर आ गया तो उसको मैं लौटा था। ये हम मुसलमानों की शान, नहीं रहते भी फिर भी देने की कोशिश करता, दिल से कोशिश करता। तो अलगर्स तो यहाँ पर अब जब आए यहूदियां तो ठीक है, आप आ जाओ भाई पनाह गुजार, हम थोड़ा हम आपको हिस्सा दे दो, हम रह जाएंगे। अब थोड़ा हिस्सा दे दिए, रहते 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 पूरा साबिस हो गया। अब उन लोगों को एक छोटा हिस्सा दिए थे, मतलब के 5-6 घर समझिया उस दौर में, 1921 की बात बता रहा हूँ, आज से 100 साल पुरानी बात, 1921 की। तो अब यहाँ पर जो है कब्जा करते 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 1946 में ये जो है ये पूरा टोटल ये कब्जा कर, आप जाके देख लीजिए गूगल पे पूरा मैप है, फलस्तीन कितना था अब फलस्तीन। इसी तरह मस्जिद अक्सा में भी कब्जा कर लेके बैठे हुए, और मस्जिद अक्सा में क्यों कब्जा कर लेके बैठे हुए ना, कौन बनाया मस्जिद अक्सा को? सुलेमान अलैहि सलाम। सुलेमान अलैहि सलाम का शुरू में बताया ना, सुलेमान अलैहि सलाम मस्जिद अक्सा को बनाए। अब ये लोग आपको बताओ कि आज से 30 साल पहले मस्जिद 30 या 40 साल पहले मस्जिद अक्सा को जला दिए लोग। मैं बताया था कि मेंबर बनाए थे सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह, मेंबर बनाए थे, वो मेंबर की तरह वो एक यहूदी जो उस वक्त गवर्नर था पूरी मस्जिद अक्सा को आग लगा दिया, वो मेंबर भी जल गया, हिस्सा भी जल गया था। और यहां से यहां तक के उलमा जो है ऐसे ऐसे मतलब प्रोपेगेंडा ऐसे ऐसे जो है प्लान कर रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक जलजले जो रहे थे वो लाकर जो है मस्जिद अक्सा को खत्म कर दे। मगर अल्लाह की शान देखिए, अल्लाह सुभानहू व तआला की हिकमत देखिए, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। बमबारी कर रहे हैं लोग मस्जिद अक्सा को हटाने के लिए, वहां नहीं हुआ, अल्लाह की शान है। तो अलगर्ज मोहतरम हाजिर ने करा वहां के फलस्तीनी बच्चों को जो है अल्लाह उनके लिए दुआ करे, हर नमाज में दुआ करिए। बताइए आपके कि जो है वहां के कैसे मामला थे। और इसी तरह जो है गाजा, गाजा एक जगह है वो टोटली टेररिस्ट है, ये ज़हन में रखिए। बहुत से लोग बोल रहे हैं कि भाई क्या तुम ये जो है गाजा वाला फलाना जो है हमला कर रहा। अब ये गाजा और ये बनी ये इसराइल, ये दोनों की जंग है। अब यहाँ पीछे से लोगों को फंडिंग है गाजा वालों को, टोटली तमाम मुल्क में जितने भी एक वेबसाइट है वो आप जाके देख लीजिए वेबसाइट में, हर साल मेरे भाई आज से जो है 2016 में 30,000 हमारे फलस्तीन भाई बहन बच्चे मर गए 30। अब ये जंग शुरू कैसा हुई? अब ये गाजा के लोग जो अपने आप को मुसलमान कहते, गाजा के लोग जो है बमबारी करे, कितने 5,000 मौके। तो अलगर्ज ये यहाँ से मामला हुआ, लोगों के लिए दुआएं करिए, बहुत ही संगीन ऐसा मामला हो गया कि ना वहाँ लाइट है, ना वहाँ कोई चीज है खाने के लिए, नहीं है, कई ऐसे बच्चे हैं, कई ऐसे बच्चियां हैं, कई ऐसे नौजवान हैं जो जो है मामले उसमें घरों में दबे हुए। तुर्की में जैसा जलजला आया था देखे ना, वैसा बमबारी करे तो पूरे घर खत्म हो गए, इस तो नाबूद हो गए। तो मोहतरम आदरणीय कराम एक काम आप कर सकते हैं बस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए खरस्तान, बल्कि हदीस मतलब हदीस के अल्फाज है खरस्तान या खरस्तान, बल्कि दो अल्फाज है, हुजूर फरमाए कि वो अफगानिस्तान के करीब। तो अब यहाँ पर बहुत से उलमाए कराम फरमाए हिंदुस्तान उस दौर में अफगानिस्तान भी हिंदुस्तान में था, तो उस यहाँ से एक ग्रोह निकलेगा जो काले झंडे लेकर निकलेगा और उनको कोई नहीं रोक सकेगा, और वो मस्जिद अक्सा के पास जाएंगे और वो झंडे गाड़ेंगे और मस्जिद अक्सा फतह होगा। और महदी अलैहि सलाम जी सुभान अल्लाह बोलिए, महदी अलैहि सलाम जब आएंगे उस वक्त जो है आप
यमन में आएंगे, मुल्के शाम में आएंगे, महदी अलैहि सलाम पैदा होंगे, ईसा अलैहि सलाम का भी जहूर होगा, आप नमाज पढ़ेंगे और ईसा अलैहि सलाम जो है आप इख्तिदा में रहेंगे, इमाम महदी नमाज पढ़ाएंगे, उस वक्त जो है मस्जिद अक्सा फतह। और उस वक्त ये जितने भी प्रोपेगेंडा है लोगों का, जितना भी ये प्लानिंग कर रहे हैं, और आपको मालूम ये प्लानिंग उन लोगों का राउंडअप ऐसा है, देखिए ये वाला जो राउंडअप है ना, ये यहूदियों को जो है ये दज्जाल की तैयारी कर रहे हैं, आज अभी भी तैयारी कर रहे हैं ये दज्जाल की, एक जजीरा वहां पर दज्जाल की, हमारा एक बड़ा लीडर आएगा दज्जाल की। तो दज्जाल के साथ दिमाग में आता है, किताबों में लिखा हुआ कयामत के शहर में लाखों करोड़ों यहूदियां रहेंगी, अब ईसा अलैहि सलाम और महदी अलैहि सलाम रहेंगे, उनके चंद मुसलमान उस वक्त लड़ाई होंगे और ईसा अलैहि सलाम और महदी अलैहि सलाम जो है दज्जाल को जो है खत्म करेंगे, खत्म करेंगे। उस वक्त यहूदियां इस सरजमीन से खत्म हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे कोई यहूदी या, और यहां तक की किताबों में लिखा हुआ है आसमान से फरिश्ते नाज़िल होंगे। आप बताइए मेरे भाई, ये सहाबा कराम थे, अल्लाह सुभान व तआला बदर में थे, बदर में जो है वो पहाड़ के जरिए 5000 फरिश्ते नाज़िल फरमाए, नाज़िल फरमाया ना अल्लाह कुरान में फरमाया 5000, 1000 फरिश्ते, और इसी तरह जो है अल्लाह सुभान व तआला हर जगह मदद फरमाया। अब भी मदद हो सकती, मगर क्यों नहीं हो रही मदद, बताइए। वो सहाबा का जैसा ईमान नहीं है हमारा, वो सहाबा का जैसा यकीन नहीं है। तो मोहतरम हाजरीन कराम, अपने लिए जीना कमाल नहीं है, मौलाली फरमाते हैं दूसरों के लिए जीना ये कमाल है जी, अपने लिए तो जन्मर भी जी लेता पर दूसरों के लिए जीना कमाल है, पर वर्ष जो है हम तो जाकर उनकी मदद नहीं कर सकते, उनके लिए दुआएं कर सकते, उनके लिए जो है जितना हो सके आप आंसू बहाओ, अल्लाह की बारगाह में आपकी दुआ अर्श मौला में चले आपकी दुआ। तो मोहतरम हाजरीन कराम, माँ के नौजवान, तो अलवर्स ये जो है गाजा का बता रहा था मैं, ये जो है गाजा फलाना, यहाँ पर इसराइल के ऊपर अटैक कर रहा, इसराइल गाजा फलस्तीन के ऊपर अटैक कर रहा, गाजा के ऊपर अटैक कर रहा, और ये गाजा जो है एक मतलब टेररिस्ट टीम है ये लोग, तो इन लोगों के ऊपर हम कोई भरोसा नहीं करा, बहुत से लोग मतलब पाकिस्तान है बांग्लादेश के लिए गाजा हमला करा फलाना वो हुआ, यही है सर। अब यहाँ पर हमारे कई ऐसे ममालिक है जो फलस्तीन को फंडिंग कर रहे हैं, जो है गाजा के लोग इसको कब्जा कर रहे हैं, तो बहुत ही संगीन हालात है। और अलगर्ज बताने का मकसद ये है कि मस्जिद अक्सा की बड़ी तारीफ है मस्जिद अक्सा की, आज से नहीं है सैकड़ों सालों से है, सैकड़ों सालों से है, आज भी सल्लतें आ रही और कयामत तक है मस्जिद अक्सा। तो अलगर्ज जो है अल्लाह की बारगाह में दुआ है, मौला बारी ताला हमको सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाएगी, मौला बारी ताला हमारे फलस्तीन के बहनों की बच्चों की बच्चियों की और नौजवानों की सब की हिफाजत फरमा, मौला बारी ताला तेरे हबीब के सिर पे आला मदद फरमा, मौला बारी ताला तू नासी हो जाए तेरी रजा वाली जिंदगी अता फरमा।